बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी दोस्तों, आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपके अंदर हाजिर हूँ। ये एचपी का पीसी है, एचपी लाइटडेस्क 800 G1 SFF। इसको हम आज जो है ना अपग्रेड करेंगे। इसमें i5 4th जनरेशन का प्रोसेसर लगा हुआ है और ये नॉर्मल 4 GB रैम और 250 GB हार्ड इसके अंदर जो है ना इंस्टॉल थी। तो अभी जो हम इसको ना अपग्रेड करेंगे, तो उसके लिए हमें ये चीज़ें दरकार है। ये SSD है एक 128 GB की, ये 4 GB की दो रैम्स हैं, उसके बाद ये 1 TB हार्ड है। ठीक है, ये इंस्टॉल करेंगे हम इस पीसी के अंदर और टोटल जो है ना डिटेल बताएंगे आपको स्टेप बाय स्टेप कैसे करना है। तो सबसे पहले तो हम इसके जो है ना रैम्स अपग्रेड करेंगे, क्योंकि सबसे पहले जो मेन चीज़ है उसको डिस्प्ले होता है। तो सबसे पहले हम रैम इसकी जो है ना अपग्रेड करेंगे। तो बिस्मिल्लाह ये लीजिए, रैम आपने लगानी है इसकी डिम बाय डिम। ठीक है, स्टेप बाय स्टेप। ये डिम 1 है, उसके साथ डिम 2 है। पहली दो डिम, ये एक ब्लैक कलर एक वाइट कलर। ठीक है, तो ये डिम 1 जो है ये ब्लैक कलर है, इसको ब्लैक कलर के अंदर हम फिट कर लेंगे। ठीक है, उसके बाद ये दूसरी रैम है, ये डिम 2 के अंदर लगाएंगे। बिस्मिल्लाह। ठीक है, ये 4 4 GB की दो रैम्स लग गई हैं, 8 GB रैम होगी। अब ये दो डिम जो है हमारे साथ पास जो है ना वो फ्री पड़ी हुई है, डिम 3 है और डिम 4 है। इसके अंदर भी हम रैम अपग्रेड कर सकते हैं, लेकिन अभी 4 GB की रिक्वायरमेंट है हमारी, तो 8 GB की, तो 8 GB रैम हमने अपग्रेड कर लिया। ठीक है, तो अभी ये SSD हार्ड है और ये 1 TB हार्ड है। तो पहले इसके हम डिस्प्ले ले लेंगे, क्योंकि रैम्स हमने लगाई हैं, तो इसका डिस्प्ले जो है ना वो फर्स्ट है। बिस्मिल्लाह, लें जी, ऑन हो गया। इसका फ़ैन भी चल गया, फ्रंट से लाइट भी ऑन हो गई है इसकी। तो ये इसका डिस्प्ले आ गया। ठीक है, तो अभी इसको ऑफ़ करेंगे। अभी इसकी SSD ड्राइव और ये हार्ड ड्राइव जो है ना ये इंस्टॉल कर लेंगे। तो सबसे पहले हार्ड ड्राइव को जो है ना ये स्क्रू लगेंगे, इसके स्क्रू लगा लेंगे इसको। तो ये SSD है। ठीक है, SSD इधर इंस्टॉल कर लेंगे इसकी। ठीक है, ये वायर्स इसकी यहाँ लगी हुई हैं, तो इसको इधर इंस्टॉल कर लेंगे। फिलहाल ये जी SSD इंस्टॉल हो गई है। ठीक है, दोनों वायर्स इसकी लग गई हैं, डाटा केबल भी और पावर केबल भी। अब ये हार्ड जो है इसको स्क्रू लगा लेंगे। स्क्रू लगा के तो फिर इसको पैक करेंगे। नहीं जी, ये स्क्रू लगाए हैं इसको। ठीक है, ये स्क्रू लगा के तो इसको प्रॉपर फिटिंग की है। अब इसको ये वायर्स लगा लेंगे। इसमें लें जी, ये वायर्स लग गई हैं इसकी। ठीक है, अब इसको ये प्रॉपर फिटिंग कर लेंगे। ठीक है, ये अब इंस्टॉलेशन होगी हमारी। 8 GB रैम, 128 GB SSD और 1 TB हार्ड, i5 4th जनरेशन का प्रोसेसर है। अब इसको टर्निंग ऑन करते हैं, उसकी विंडो वगैरह जो है ना वो रन करते हैं हम। बिस्मिल्लाह, ये टर्न ऑन हो गया इसका। ठीक है, तो जी ये प्रॉपर विंडोज़ की ऑन हो गई है। तो ये इसकी प्रॉपर्टीज चेक करें। ये 128 GB की SSD है और 1 TB हार्ड आ गई है इसकी। ठीक है, उसके बाद ये इसकी प्रॉपर्टी है, ये i5 4th जनरेशन। ठीक है, 3.3 GHz का प्रोसेसर है, 8 GB रैम है इसके। ठीक हो गया। ये इसके मैनेज के अंदर जाके हार्ड भी आपको दोबारा से जाए ना प्रॉपर चेक करवाते हैं, डिस्क मैनेजमेंट। ये चेक करिए, 128 GB की SSD है और 1 TB की एक ही पार्टीशन बनी हुई है। तो ये रेडी हो गया। आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।